नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। आपका एनके स्टडी की यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि सभी लोगों को पता है कि यूपी ट्रिपल एससी ने लोअर पीसीएस का जो है रिजल्ट अनाउंस कर दिया है 26 जून को। यूपी ट्रिपल एससी ने लोअर पीसीएस का रिजल्ट अनाउंस कर दिया है और इसने अपने इस रिजल्ट में जो है लगभग रिजल्ट में कुल मिला के 15,335 अभ्यर्थियों को बुलाया है, जिसमें जनरल का कट ऑफ 206 नंबर, ओबीसी का कट ऑफ भी 206 नंबर गया था, अर्थात जनरल और ओबीसी दोनों के कट ऑफ 206 नंबर गए थे। इसमें एसटी का कट ऑफ 155 नंबर व एससी का कट ऑफ 188 नंबर गया था। दोस्तों, बात कर लेते हैं कि लगभग जितनी वैकेंसियाँ थी, लगभग 672 पद थे। 672 पदों के लिए आयोग ने कहा है कि 15 गुना कैंडिडेट को बुलाने का नियम है, लेकिन इसके बाद जिन भी कैंडिडेट का नंबर लगभग इस कट ऑफ के बराबर था या इस कट ऑफ से ऊपर था, कुल मिला के 22.82 गुना अधिक कैंडिडेट को बुलाया गया है और इसमें कुल 15,335 अभ्यर्थी फिट बैठते हैं, अर्थात उनको मेंस के लिए कॉलिंग किया गया है। अब मेंस इसका एग्ज़ाम होगा। दोस्तों, यह मेंस का एग्ज़ाम जो है कि आयोग जो मेंस का एग्ज़ाम है, आयोग जो है कि इसका एग्ज़ाम लखनऊ में करवाने के लिए प्रयासरत है और उसने सिलेबस भी घोषित कर रखा है। जो प्री का सिलेबस था वही मेंस का सिलेबस होना है और इसके भी जो मार्क्स थे वो भी उतने ही मार्क्स हैं। दोस्तों, एक बार यहाँ पे निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि जिस हिसाब से 103 नंबर अर्थात 206 नंबर जिस हिसाब से मेरिट बनी है प्री के लिए, अब जो है कि मेंस का एग्ज़ाम होना है और मेंस के एग्ज़ाम में तो अब सीधे ज्वाइनिंग ही होगा और उसके लिए दोस्तों 672 पद है। तो मेंस के हिसाब से अगर 300 नंबर का ये क्वेश्चन होता है तो कम से कम जिन भी अभ्यर्थियों का लगभग 130 प्लस क्वेश्चन रहेगा, उन्हीं के होने के चांस है, जो प्री को देखते हुए ऐसा कहा जा रहा है। हालांकि ये तो अभी भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है क्या होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक अनुमान है, ऐसा कहा जा सकता है कि जिस हिसाब से प्री का कट ऑफ बना है, मेंस का कट ऑफ भी ऐसे कुछ देखने को मिल सकता है। दोस्तों, यहाँ पे कट ऑफ अभी से बताया नहीं जा रहा है, एक अनुमान लेके कहा जा रहा है कि जिस हिसाब से प्री का कट ऑफ गया है, मेंस का कट ऑफ इतना जानने की उम्मीद तो हो ही सकती है। चलिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं जूनियर असिस्टेंट के बारे में। जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ है। जैसे लोअर पीसीएस का अभी रिजल्ट आ चुका है, तो जूनियर असिस्टेंट का भी रिजल्ट आने की संभावना बढ़ जाती है। जो जूनियर असिस्टेंट 2019 जिसका एग्ज़ाम 4 जनवरी 2019 को संपन्न हुआ था। जैसा कि आप सभी को पता है इसमें कि इसका जो 65 नंबर के लिए हुआ था, टोटल पोस्ट 1403 थे। अब बात की जा रही है कि इसमें कितने गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जा सकता है। तो दोस्तों, जिस तरह से लोअर पीसीएस का कट ऑफ गया है और जिस तरह से लोअर पीसीएस में लगभग 22.82 गुने अभ्यर्थियों को कॉलिंग की गई है, उस हिसाब से अगर हम बात करें तो इसमें भी वैसा ही हो सकता है। अगर ऐसा देखने को दोस्तों मिलेगा तो 1403 पदों के सापेक्ष जो है, अगर 20 गुना भी कॉलिंग होता है तो दोस्तों ये लगभग 28,000 के आसपास, 28,006 पोस्ट के आसपास जो है कि यहाँ पे कॉलिंग किया जाएगा। ऐसा लोग अनुमान लगा रहे थे कि बस 8 ही गुना बुलाया जाएगा मेंस के लिए, लोअर पीसीएस मेंस के लिए 8 ही गुना लोग को बुलाया जाएगा, 10 गुना लोग को बुलाया जाएगा, लेकिन आयोग ने इससे कहीं ऊपर जाके कार्य किया है और लगभग
22 और 22.82 गिने अभ्यर्थियों को कॉलिंग की गई है। इस हिसाब से कहा जा सकता है कि जूनियर असिस्टेंट के लिए अगर इतने ही गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है तो लगभग दोस्तों यहाँ पे 32,000 लोगों को कॉलिंग हो सकती है। जिनका भी जूनियर असिस्टेंट में अच्छे मार्क्स हैं वो अपनी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि इसमें ज़्यादा लोग को बुला सकता है। तो जो कट ऑफ एनके स्टडी की तरह बताया गया है, पहले भी बताया जा चुका है कि जिनके भी जनरल ओबीसी में 45 तक हैं तो वो सेफ मानकर चल सकते हैं, वो अपना टाइपिंग शुरू कर दें, अपना टाइपिंग करते रहें। तो उसमें भी एनके स्टडी की तरह बताया गया था कि 42 नंबर ओबीसी के लिए और 44 नंबर जनरल के लिए। हालांकि जैसा कि लोअर पीसीएस प्री के कट ऑफ में दोनों का ही सेम गया था दोस्तों, इसमें हम मान के चल सकते हैं कि जिनका भी 45 तक है वो श्योर हो सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था कि कितने गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जा सकता है। तो लगभग 32,000 लोगों को टाइपिंग के लिए कॉलिंग हो सकती है, और ये जो टाइपिंग होगा वो लखनऊ में ही होगा आपका। दोस्तों एक बात अनुमान है, एक्सपेक्ट है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए एनके स्टडी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।